दुनिया भर में इस्तेमाल होने वाले एयरबस A320 फैमिली के विमानों में सोलर रेडिएशन से फ्लाइट कंट्रोल डेटा करप्ट होने का खतरा सामने आया है। एयरबस ने हाल ही में हुई एक घटना के बाद अपने लगभग 6000 विमानों पर तत्काल सॉफ्टवेयर हार्डवेयर अपडेट का आदेश जारी किया है। इसका सीधा असर भारत की एयरलाइंस इंडिगो और एयर इंडिया समेत दुनिया भर की कई कंपनियों पर पड़ रहा है। यूरोपियन यूनियन एविएशन सेफ्टी एजेंसी ने भी इस पर इमरजेंसी एयरवर्थिनेस डायरेक्टिव लागू कर दिया है, जिससे ग्लोबल उड़ान संचालन प्रभावित होना तय है। दरअसल एयरबस A320 सेगमेंट के विमानों के लिए एक सोलर रेडिएशन से जुड़ी समस्या की पहचान की है। सोलर रेडिएशन की वजह से फ्लाइट के कंट्रोल सिस्टम में इस्तेमाल होने वाला डेटा प्रभावित हो सकता है। इसका असर A320 सेगमेंट में करीब 6000 विमानों पर पड़ेगा। एयरबस ने तुरंत सॉफ्टवेयर अपडेट कराने का निर्देश दिया है। भारत में इंडिगो, एयर इंडिया के विमानों पर इस अपडेट से प्रभावित बताए जा रहे हैं। इन विमानों में बदलाव के दौरान कुछ उड़ानों में देरी या कैंसिल होने के आसार हैं। एयरबस ने अपनी प्रेस रिलीज में बताया है कि हाल ही में A320 फैमिली के एक विमान में ऐसी घटना सामने आई, जिसमें इंटेंस सोलर रेडिएशन ने फ्लाइंग कंट्रोल सिस्टम के लिए जरूरी डेटा को करप्ट कर दिया। इसके बाद कंपनी ने माना कि A320 फैमिली के बड़ी संख्या में इन सर्विस एयरक्राफ्ट प्रभावित हो सकते हैं। एयरबस का कहना है कि उसने एविएशन अथॉरिटीज के साथ मिलकर एयरलाइंस को तुरंत कार्रवाई करने के लिए अलर्ट ऑपरेटर्स ट्रांसमिशन जारी किया है। इस आधार पर EASA ने इमरजेंसी एयरवर्थिनेस डायरेक्टिव लागू किया है। कंपनी ने स्वीकार किया है कि इन सिफारिशों से परिचालन में बाधाएं आएंगी। आपको हुई असुविधा के लिए हम क्षमा चाहते हैं। सुरक्षा को सर्वोच्च प्राथमिकता रखते हुए एयरलाइनों के साथ मिलकर काम करेंगे। भारत की सबसे बड़ी एयरलाइन इंडिगो ने एक्स पर बयान जारी किया है और कहा, एयरबस ने A320 फ्लीट के लिए तकनीकी एडवाइजरी जारी की है। हम अनिवार्य अपडेट्स को प्रोटेक्टिवली पूरा कर रहे हैं। कुछ उड़ानों के शेड्यूल में बदलाव संभव है। यात्रियों को सलाह दी जाती है कि एयरपोर्ट जाने से पहले ऐप अथवा वेबसाइट पर उड़ान स्टेटस चेक करें। एयरलाइंस ने कहा है कि हमारी टीमें 24 घंटे रिबुकिंग और अपडेट्स में मदद करने के लिए उपलब्ध हैं। इस मुद्दे पर आइए जानते हैं रिटायर्ड एयर मार्शल संजीव कपूर ने क्या कहा है। You would have all heard that Airbus 320s are getting grounded, and in our country, Indigo and Air India flights will get disrupted. Let's look at it. What is it all about? The 6,000 odd plus A320 variants, that is A319, 320, 321, which are flying globally, will have to carry out a one-time check of the software corrections. It began on 30th October when JetBlue Airbus 320s with autopilot engaged started to lose height. When they analyzed what had gone wrong, they found that ELAS, that is the Elevator Aileron System Computer, had malfunctioned. It's the main flight control computer which controls the pitch and roll in an Airbus airplane. So seeing this, the AOT, that is Alert Operators Transmission of European Union, issued an advisory. And with this, the software hardware alignment will have to be redone. The whole process will take about 2 to 4 hours per aeroplane. I'm told that the effort is already on in Air India and Airbus, Air India and Indigo to get it online, which to some extent they have been possible. But it will take time and it has to be reverted back to the previous software upgrade, which was done before October 30th.